दोस्तों, याद है ना वो बचपन के दिन जब हमारे घर के आंगन में गौरैया चहचहाती थी। माँ, नानी, दादी जब गेहूँ, चावल या दाल को चुनती थी, साफ करती थी, तो बहुत सारी गौरैया हमारे आंगन में आ जाती थी उनको खाने के लिए, और हम उन्हें देखकर बड़ा खुश होते थे। अरे हाँ, याद है वो दिन जब हमारी गर्मियों की छुट्टियां हुआ करती थी। हम हमारी छत पर या आंगन में दाने बिखेर देते थे, उसके ऊपर एक टोकनी और लकड़ी का एक टेका लगा देते थे। लकड़ी में रस्सी बांधकर दूर कोने में छुप जाते थे। जैसी चिड़िया यानी गौरैया दाना खाने आती थी, हम लकड़ी खींच देते थे। उसमें कभी कभी गौरैया फंस जाती थी, पर माँ आकर डांटती थी, दादी बताती थी, नहीं बेटा, इनको छूना मत, क्योंकि यदि आप इनको छू लोगे तो बाकी चिड़ियाँ उनसे दूर हो जाएंगी, उनको अपने से दूर कर देंगी, और ये भी हो सकता है कि उन्हें मार दें। और हम मासूमियत से हमारी दादी नानी की बात मानते थे, माँ की बात मानते थे, और उन चिड़िया को छोड़ देते थे, और फिर दोबारा पकड़ने की नहीं वाली उस बात पर कायम नहीं रह पाते थे, और हमारी मासूमियत फिर कुछ दिनों बाद भूल भाल कर वही खेल शुरू कर देती थी। पर अब मन बड़ा उदास रहता है, क्योंकि ना तो घर के आंगन पर, छत पर, ना बगीचों में गौरैया दिखाई ही नहीं देती। इसकी वजह है खेतों में बेहताशा पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल, जिससे खेतों में जो कटाई के बाद अनाज गिर जाता है, जिन्हें खाने गौरैया जाती है, उससे उनकी प्रजनन क्षमता खत्म होने लगी है, और उनका जीवन काल भी छोटा होने लगा है। यही नहीं, मोबाइल के जो टावर हैं, उनकी तरंगें भी उन्हें नुकसान पहुंचा रही हैं, जिससे धीरे धीरे उनकी संख्या कम होती जा रही है, विलुप्त होती जा रही है, जो हमारे लिए एक चिंता का विषय है। क्यों? क्योंकि गौरैया पर्यावरण की बहुत बड़ी मित्र हैं, और हमारे घर की एक सदस्य भी तो हैं वो। बचपन की हमारी वो यादें उनसे जुड़ी हैं, भले ही हमारे बच्चे उन यादों को समेट ना पा रहे हैं। तो हमें प्रयास करना है कि हम गौरैया को बचाएं। वैसे तो दुनिया भर के वैज्ञानिक गौरैया की लुप्त होती प्रजाति को बचाने के लिए प्रयासरत हैं, पर आम नागरिक के तौर पर हम इतना तो कर सकते हैं कि हम घर की छत पर, आंगन में पानी रखें, गौरैया के लिए दाने रखें, और हमारे घर के आंगन का एक हिस्सा छोटा सा ऐसा रखें जिसमें थोड़ी सी घास उग सके, क्योंकि गौरैया घास के बीजों को खाना बहुत पसंद करती है, और उनके जीवन चक्र का एक हिस्सा है, और उसी घास के तनों से वो अपना घोंसला बनाती है। घोंसले से याद आया कि आप अपने घर पर जूते के डब्बे का एक गत्ते का टुकड़ा दीवार पर कहीं किसी कोने में, जहाँ हमारा ज़्यादा आना जाना हो, ठोक दें। हमारी खिड़कियों पर यदि वो घोंसला बनाती हैं, तो हम उसे खींच कर हटाएं ना, और कोशिश करें कि वैज्ञानिकों के साथ और जंतु विज्ञानियों के साथ मिलकर हम गौरैया को बचाने का प्रयास करें, और विश्व के साथ रहें, और हमारे इस आंगन में फिर से उनकी चहचहाट सुनें। Smart Sound.